हाय गाइस, में बने रहे। आपके लिए ब्याह करवाने के लिए तैयार है लड़कियां। आप जल्दी। हेलो गाइस, क्या हालचाल। राधे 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 श्याम, जय श्री राम। क्या हालचाल, कैसे हो सारे के सारे। गाइस आपका बहुत ही स्वागत है हमारे एक न्यू धमाकेदार ब्लॉग में। वेलकम टू माय चैनल। ओके, सब काम से हम फ्री हो चुके हैं। जो भी था, भाई की शादी थी और जो कुछ भी था, अपने शॉपिंग का ब्लॉग देखा हुआ, शादी की शॉपिंग। और ये बंदा खड़ा है, बच्चा इधर, ये खड़ा है सोनू। और बाहर कौन है दिखाऊं मैं एक बार। लुक्का अमित कहाँ है, देखो। तो गैस अमित करवा रहा है बहुत ज़्यादा मना मुझे जाने के लिए, ठीक है। तो अभी चलते हैं कहाँ पे, दाऊ जी। और वहाँ जाके आपको पता चलेगा क्यों जा रहे हैं, ठीक है। एजेंसी जा रहे हैं, शोरूम में बाइक के में, वहीं पे बताएंगे क्या काम है। यहाँ से नहीं बताएंगे अभी। हाय गाइस, में बने रहे। आपके लिए ब्याह करवाने के लिए तैयार है लड़कियां। आप जल्दी ठीक जरूर है, आने वालोगे। दोबारा दिखा दूँ मैं अपने ताजमहल को आपको। यही है सामने वाला घर, ठीक है। ये बच्चे लोग, आपका जल्दी ब्याह करा देंगे हम। हाँ। लड़की दे चुकी है पर ठीक है गाइस, ओके चलते हैं। रास्ते में अमित को बुलाते हैं दोबारा, क्या होता है क्या नहीं होता है, ठीक है। प्रधानमंत्री वहां रखे हुए हो तो लगा ले 10 लाख कहाँ जा रहे हो? पेट्रोल पंप में अरे यार तू मोटरसाइकिल सर्विस करवाओ। हाँ हटो। गाइस ये भूल गया है बंदा कि हमारी एजेंसी आ चुकी है और ये आगे चल रहा है। बताया दे। बाबा पूछेंगे, रुक गए बाबा, रुक गए। सर्विस करवाया हमें, नंबर लगे। हाँ तो नंबर लगाओ, वहीं लगाओ नंबर। अच्छा वहीं लगाएंगे। हेलो गाइस, हैं गाइस एजेंसी आ चुके हैं और सर्विस चल रही है हमारी अभी सामने हो रही। और ये क्या क्या है मैं तो भाई, प्लेट कवर, प्लेट और आरसी में ले लिया, कागज वागज सब कुछ लग चुके हैं। सर्विस करा रहे हैं अभी, ठीक है। अंदर एजेंसी के अंदर बैठे हैं, बने रहेंगे लोग, ठीक है। अभी दिखाते हैं क्या होता है। लगभग यार मिला तो आज 45 चले। आज हो गई 6 तारीख से मिला था। लोग बना के चले गए। हाँ आज ना है, स्पेशली आगे का उधर दोनों सोखते थे दो पते थे। राहु वाले
दद्दी हूँ गुरु ने, दद्दी हूँ यार, ऐसा मत करिए। हम बनाए हैं हम बने हुए हैं। और बताओ। हमें यार पन्नी यार अलग अलग लगवाए तो कोई फायदा ना था।